नमस्कार दोस्तों, मैं नीतीश कुमार आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, मैं कोई इंजीनियर, कोई मैकेनिक, कोई इलेक्ट्रीशियन नहीं हूं, पर आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे सिर्फ कॉमन सेंस के इस्तेमाल से एक खराब वॉशिंग मशीन को ठीक किया जा सकता है। आज का ये वीडियो उनके लिए है जो अपना पैसा बचाना चाहते हैं, जो सेविंग्स में विश्वास रखते हैं। आज का ये वीडियो उनके लिए है जो अपना काम खुद से करने का शौक रखते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो की ओर, जिसमें एक खराब वॉशिंग मशीन है, उसे ठीक करना है। चलिए चलते। ये है हमारा वो वॉशिंग मशीन जो कि खराब पड़ा है और इसे ठीक करना है। इसके लिए हमें जरूरत पड़ने वाली है एक प्लायर पिलास जो कि सभी के घरों में होती है, एक पेचकस स्क्रू ड्राइवर जो कि सबके घर में होती है, एक टेप और लगभग 1 मीटर वायर। तो चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। मैं इसे खोलने वाला हूँ, चलिए देखते हैं। चूहिया ने इसके सारे तार कुतर डाले हैं। तो बचपन में पापा ने कहा था कि बेटा लाल वाले को लाल वाले के साथ, पीला वाले को पीला वाले के साथ और ब्लू वाले को ब्लू वाले के साथ, काला वाले को काला वाले के साथ। तो चलिए इसी ट्रिक का यूज करके हम इस खराब वॉशिंग मशीन को ठीक करते हैं। मैंने लिए हैं इतने छोटे छोटे तार के 3-4 कटिंग्स, मैं अभी यहाँ पे जोड़ने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पीला वाले के साथ। इस पीला वाले को इस पीला वाले के साथ, इसी तरह फिर इस पर्पल वाले को इस पर्पल वाले के साथ, फिर इस नीला वाले को नीला वाले के साथ। इसी तरह सारे ये मैंने सारे वायर्स आपस में कनेक्ट कर डाले हैं। अब मैं सेफ्टी के लिए इसमें टेप लगा दे रहा हूँ। इसी तरह सारे, ये देखिए यहाँ पर सारा वायर्स आपस में कनेक्ट हो चुका है। मैंने टेप भी लगा दिया है। अब जरा पावर ऑन करके देख लेता हूँ कि ये काम कर रहा है कि नहीं। ये रहा यहाँ पर पावर बटन। मैं कैमरामैन से रिक्वेस्ट करूँगा जरा आपको दिखाएं कि ये काम कर रहा है या नहीं। ये मैंने ये देखिए पावर बटन ऑन किया और मशीन स्टार्ट होगी। हाँ, ये काम कर रहा है। चलिए अब मैं इसे बंद कर दे रहा हूँ। चलिए मैं इसे लगा दे रहा हूँ फिर से। ये हो गया फिट। अब मैं इसमें सारे स्क्रूज डाल दूँगा। तो दोस्तों, आपने देखा कि कैसे सिंपल कॉमन सेंस के इस्तेमाल से इस खराब वॉशिंग मशीन को ठीक किया गया। ये इतना आसान है कि एक हाउसवाइफ भी इसे ठीक कर सकती हैं। मैंने भी एक बार इस खराब वॉशिंग मशीन को ठीक करवाया था। इसके लिए कंप्लेन लिखाना पड़ा, 2-3 दिन का परेशानी हुआ और 500 रुपये भी खर्च हुए। और एक मिडिल क्लास इंडियन होने के नाते 500 रुपये फर्क पड़ता है। आप सोचिए कि अगर 1000 आदमी भी इस वीडियो से प्रभावित होकर अपना वॉशिंग मशीन खुद से ठीक कर ले तो देश का 5 लाख रुपया बच सकता है। मस्ट थिंक अबाउट इट। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कुछ नया सुझाव देना हो तो कमेंट कर सकते हैं। हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन दबाएं।